नमस्ते दोस्तों, आज हम 6 इंची पाइप लाइन बिछाने वाले हैं सीवर का मेन पाइप। और ये होल करवा रहे हैं। इसके पास हम लोग पूरा सूता बांधेंगे, लेबल में लेबल कर लिए हैं। तो सूता बांधेंगे, पूरा सूता बांधने के बाद इसको लेबल करेंगे। नीचे मसाला देकर इसका लेबल मिलाएंगे। मिलाने के बाद इसको फिर पाइप रखेंगे। जैसे आप देख सकते हैं लेबल मिला पाइप लग गई है। अब इसको पीछे ढाल कर कंप्लीट करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।